Good morning, students. So far we have covered shallow foundation and deep foundation, and you already know that whenever soil conditions are good and it is strong enough to take the load from the foundation, we provide shallow foundation. But whenever soil conditions are very poor and it has to take the load of heavy structures, we have to provide deep foundation. Okay. So, but you already know that deep foundations are more expensive and time taken. So there is another method in which what you do, you change the properties of soil to make it strong enough. So what is soil improvement? Soil improvement in its broadest sense is the alteration of any property of a soil to improve its engineering performance, such as its strength, reduce compressibility, reduce permeability, or improve groundwater condition. So it may either be a temporary process to permit the construction of a facility, or may be a permanent measure to improve the performance of the completed facility. So basically, soil improvement क्या है? Soil improvement में आप अपनी soil की जो existing properties हैं, उसको आप improve करते हैं, modify करते हैं, so that it can take the load from the structure. And we can provide shallow foundation there to reduce our construction cost and time. So there are many techniques available for improving the mechanical and engineering properties of the soil, and it can be broadly classified into three major categories, which are soil stabilization, reinforced soil, and soil nailing. So what is soil stabilization? So soil stabilization kya hai hamara? It is the process of improving the engineering properties. It is the process of improving the engineering properties of soil by mixing some binding agents, thus binding the soil particles. It can increase the shear strength of a soil or control the shrink swell properties of a soil, thus improving the load carrying capacity of a subgrade to support pavement and foundation, enhancing overall performance. It also includes compaction, consolidation, and many more such processes. Binding agents popularly used are lime, cement, bitumen, chemical, etc. So basically, आपका soil stabilization क्या है? इसमें आप soil की engineering properties, यानी कि C5 properties जो होती हैं आपकी soil की, उसको आप improve करते हो by mixing some binding agents into them. For example, आपकी मान लीजिए clay soil है, तो आप उसमें सीमेंट या लाइम मिक्स करते हो, जिससे कि फॉर एग्जांपल आपकी सॉइल है उसमें आप सीमेंट या फिर लाइम मिक्स करते हो. सो दैट सीमेंट और लाइम मिक्स करने से क्या होता है, सॉइल की बाइंडिंग प्रॉपर्टीज बढ़ती हैं. अब अगर सॉइल की बाइंडिंग प्रॉपर्टीज इंप्रूव होंगी, सो इसकी लोड को लेने की कैपेसिटी, इसकी शेयर स्ट्रेंथ, ये सब भी आपकी बढ़ जाएगी. जैसे कि आपकी एक्सपेंसिव सॉइल होती है, एक्सपेंसिव सॉइल क्या होती है, जो कि श्रिंकेज एंड स्वेलिंग प्रॉपर्टी शो करती हैं, तो उस सॉइल के केस में भी हम मिक्सिंग करके सॉइल स्टेबलाइजेशन कर सकते हैं. या फिर हम अपनी आपकी फॉर एग्जांपल आपकी कोई लूज सॉइल है, या फिर लूज सैंड है, या फिर आपकी सॉफ्ट क्ले है, तो उसमें आप कॉम्पैक्शन या फिर कंसोलिडेशन के थ्रू उसकी डेंसिटी को इंक्रीज कर सकते हो, उससे भी आपकी जो सॉइल है वो स्टेबलाइज हो जाती है. तो इस मेथड को हम लोग बोलते हैं सॉइल स्टेबलाइजेशन. सेकेंड है आपका सॉइल नेलिंग. इट इज अ मेथड ऑफ रेनफोर्सिंग द सॉइल विद स्टील बार और अदर मटेरियल. सॉइल नेलिंग में हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम स्टील बार या फिर कोई और मटेरियल्स को रेनफोर्स करते हैं, सॉइल के अंदर इंसर्ट करते हैं, जिससे कि सॉइल की डेंसिटी बढ़ती है और उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती है. द पर्पज इज टू इंक्रीज द टेंजाइल एंड शेयर स्ट्रेंथ ऑफ द सॉइल एंड रिस्ट्रेन इट्स डिस्प्लेसमेंट. जैसे कि आपको पता है कि जो सॉइल होती है वो हमारी कंप्रेशन में तो स्ट्रांग होती है, बट सॉइल की शेयर स्ट्रेंथ कम होती है एंड इसकी टेंजाइल स्ट्रेंथ कम होती है. तो आपने देखा भी है सॉइल का हमारा जो फेलियर होता है वो शियर फेलियर होता है ना. तो उसको अपोज करने के लिए इसमें हम सॉइल नेलिंग कर सकते हैं. द नेल्स आर आइदर प्लेस्ड इन ड्रिल बोर होल एंड ग्राउटेड अलोंग देयर टोटल लेंथ टू फॉर्म ग्राउटेड नेल्स, और आर सिंपली ड्रिवन इन टू ग्राउंड एज ड्रिवन नेल्स. सो हेयर यू कैन सी, ये आपकी सॉइल नेलिंग की पिक्चर है. आप इधर देख सकते हो, नीचे आपका ये कट है, अनसपोर्टेड कट है. इसमें हमने क्या किया, सेकंड में आपने एक ड्रिल होल बनाया, उसके बाद आपने इसमें ये ग्राउटिंग कर दिया, या फिर आपने इसमें ये टेंडन लिखा है, आपने इसमें एक स्टील बार इंसर्ट की
और जो वेकेंट स्पेस था उसमें आपने ग्राउटिंग कर दी। तो ये इंसर्ट करने से क्या हुआ, ग्राउटिंग करने से क्या हुआ, यहाँ पे इसकी हमने स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर दिया। और सेकंड, यहाँ पे तो आपने बोर होल करके नेल को इंसर्ट किया है, आप नेल को डायरेक्टली ड्राइव भी कर सकते हो। नेल ड्राइव करने से क्या होगा, जो इसकी सराउंडिंग सॉइल होगी वो डेंसीफाई हो जाएगी और इसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगी। उसके बाद जब हम नेल इंसर्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम फेसिंग करते हैं। फेसिंग मतलब कंक्रीट की इसके ऊपर एक लेयर, हम लोग इसके ऊपर एक लेयर कंक्रीटिंग कर देते हैं। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, उसके बाद सेकंड नेल लगाते हैं, अगेन फिर थर्ड फोर्थ। तो इस तरह से हमारा ये पूरा रेडी हो जाता है। तो आप यहाँ पे आप इसका पिक्चर भी देख सकते हो, यहाँ पे एक अनसपोर्टेड कट था जिसको सॉइल नेलिंग करके इसको स्टेबलाइज किया गया है। ठीक है, तो ये जो सेकेंड टेक्निक होती है इसे बोलते हैं हम सॉइल नेलिंग। थर्ड है आपकी रेनफोर्स सॉइल्स। तो बेसिकली हमारी यूनिट 5 यहीं से शुरू होती है कि थर्ड फिफ्थ यूनिट में आपका हमें रेनफोर्स सॉइल के बारे में ही पढ़ना है। सो व्हाट इज रेनफोर्स सॉइल, देखिए जैसे कि हमारा रेनफोर्स कंक्रीट होता है बिल्कुल ऐसे ही हमारी रेनफोर्स सॉइल होती है। आपको पता है हमारी कंक्रीट जो है वो कंप्रेशन में स्ट्रांग होती है बट टेंशन में वीक होती है। सो टू इंक्रीज इट्स टेंजाइल स्ट्रेंथ वी प्रोवाइड स्टील रेनफोर्समेंट इनटू इट। सो सेम इज विद द सॉइल, सॉइल इज ऑल्सो अ मटीरियल विच इज स्ट्रांग इन कंप्रेशन बट वीक इन टेंशन एंड शियर। सो टू इंक्रीज इट्स टेंजाइल स्ट्रेंथ एंड शियर स्ट्रेंथ वी प्रोवाइड सम रेनफोर्समेंट इनटू इट। सो व्हाट इज रेनफोर्स सॉइल, रेनफोर्स सॉइल इज अ कंपोजिट मटीरियल विच इज फॉर्म्ड बाय द एसोसिएशन ऑफ फ्रिक्शनल सॉइल एंड टेंशन रेजिस्टेंट एलिमेंट इन द फॉर्म ऑफ शीट, स्ट्रिप्स, नेट्स और मैट्स ऑफ मेटल सिंथेटिक फाइबर्स। जैसे कि पर डिफरेंस क्या है कॉन्क्रीट और सॉइल में, कॉन्क्रीट के अंदर हम हमेशा स्टील का रेनफोर्समेंट, स्टील बार यूज करते हैं एज ए रेनफोर्समेंट, बट इन केस ऑफ सॉइल हम शीट्स, स्ट्रिप्स, नेट, मैट्स यूज कर सकते हैं। ये मेटल के भी हो सकते हैं और ये हमारे फाइबर्स के भी हो सकते हैं। फाइबर आपका नेचुरल भी हो सकता है जैसे कि जूट, और आपका सिंथेटिक भी हो सकता है जैसे कि पॉलीमर्स। ओके, सो इट इज वेल नोन दैट मोस्ट ग्रैनुलर सॉइल्स आर स्ट्रांग इन कंप्रेशन बट कंप्रेशन एंड शियर बट वीक इन टेंशन। द परफॉर्मेंस ऑफ सच सॉइल्स कैन बी सब्सटेंशियली इम्प्रूव बाय इंट्रोड्यूसिंग रेनफोर्सिंग एलिमेंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ टेंजाइल स्ट्रेन इन द सेम वे एज इन रेनफोर्स कॉन्क्रीट। रेनफोर्स सॉइल इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ अर्थ, अर्थ अर्थ मीन्स सॉइल एंड लीनियर रेनफोर्सिंग स्ट्रिप दैट आर कैपेबल ऑफ बियरिंग लार्ज टेंजाइल स्ट्रेसेस। रेनफोर्स सॉइल इज समवॉट एनालोगस टू रेनफोर्स कॉन्क्रीट बट डायरेक्ट कंपेरिजन बिटवीन द फंक्शन ऑफ रेनफोर्समेंट इज इन टू केसेस इज नॉट वैलिड। मतलब आप डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते हो रेनफोर्स सॉइल को रेनफोर्स कॉन्क्रीट से, देर आर डिफरेंसेस, बट जो मेन फंक्शन है रेनफोर्सिंग का, जो मीनिंग है वो आपका लगभग एक जैसा ही है। सो वॉट एंड रेनफोर्स सॉइल इज वेरी इफेक्टिवली यूज फॉर द रिटेनिंग स्ट्रक्चर, एम्बैंकमेंट, फुटिंग एंड सबग्रेड्स। जो आपकी रेनफोर्स सॉइल है इसको रिटेनिंग स्ट्रक्चर्स में हम लोग यूज कर सकते हैं, एम्बैंकमेंट में यूज कर सकते हैं, फुटिंग्स एंड सबग्रेड्स इन सब में हम लोग यूज कर सकते हैं। बट हमारा जो ये सब्जेक्ट है फाउंडेशन है, सो अभी हम रेनफोर्स सॉइल का यूज केवल फाउंडेशन के लिए ही देखेंगे। ओके, देन कॉमन टाइप्स ऑफ रेनफोर्समेंट्स यूज्ड इन रेनफोर्स सॉइल। तो कौन कौन से हमारे रेनफोर्समेंट हैं जो कि हम रेनफोर्स सॉइल में यूज करते हैं, तो ये हैं वीवन जियोटेक्सटाइल्स। देखिए जियोटेक्सटाइल्स क्या होते हैं बेसिकली, ये आपके दीज आर जियो टेक्सटाइल्स क्या होते हैं, दीज आर प्लेनर मटीरियल, मतलब इट्स लाइक शीट। तो इट मे बी वीवन और मे बी नॉन वीवन। तो इधर अगर आप देखेंगे तो ये आपका वीवन जियो टेक्सटाइल है। वीवन का मतलब जो इसमें इसके जो फिलामेंट्स हैं ये किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ओरिएंटेड हैं। जैसे कि आप अगर नॉर्मल एक क्लोथ की बात करें, आपकी शर्ट है, तो उसमें जो आपके फिलामेंट्स होते हैं शर्ट के वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइन होते हैं। और इधर अगर आप देखेंगे तो ये आपका नॉन वीवन जियोटेक्सटाइल्स है। इट्स लाइक ब्लैंकेट, जो इसके फिलामेंट्स होते हैं वो बहुत ही रैंडम होते हैं जैसे कि हमारे ब्लैंकेट में होते हैं। ओके, सो ये आपका वीवन जियोटेक्सटाइल, ये है आपका नॉन वीवन जियोटेक्सटाइल्स। ये फ्लेक्सिबल शीट्स होती हैं, पॉलीमर की बनी हुई होती हैं। ओके, देन पॉलीमर जियोग्रिड्स, जियोटेक्सटाइल्स जो हैं ये आपके पॉलीमर के भी हो सकते हैं और ये आपके नेचुरल भी हो सकते हैं। नेचुरल यानी कि जूट के, नेचुरल में ज़्यादातर जूट यूज़ होता है, जूट के बने हुए हो सकते हैं ये, और अगर आपके और पॉलीमर के भी बने हुए हो सकते हैं जो आपके जियो टेक्सटाइल्स हैं। देन वॉट देन सेकेंड इज पॉलीमर जियोग्रिड ऑफ पॉलीथीन एंड पॉलीप्रोपिलीन।
तो इधर अगर आप देखेंगे तो ये आपकी दो, ये आपके जियोग्रिड्स हैं, ये देखिए ये आपका बाई एक्सियल जियोग्रिड है। बाई एक्सियल मतलब ये दोनों डायरेक्शन में वर्क करता है, ठीक है, दोनों डायरेक्शन में आप देखेंगे तो इसमें जो ओपनिंग है वो इन बोथ दी डायरेक्शन है, तो इसको बाई एक्सियल जियोग्रिड बोलते हैं। ये जो आपका फर्स्ट वाला है ये आपका यूनि एक्सियल जियोग्रिड है, इसमें आप देखेंगे जो ओपनिंग है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में है, लेंथ वाइज है, ओके, तो इसको हम बोलते हैं यूनि एक्सियल जियोग्रिड। जियोग्रिड भी आपके कई तरह के बने हो सकते हैं, जैसे कि पॉलीथीन पॉलीप्रोपलीन के बने हो सकते हैं, या फिर पॉलीस्टर के और फाइबर ग्लास के भी आपके बने हुए जियोग्रिड हो सकते हैं, ठीक है। देन आपकी स्टील स्ट्रिप्स, स्टील स्ट्रिप्स बिल्कुल आपकी स्टील की स्ट्रिप्स होती हैं जिनकी जो विड्थ है उसकी थिकनेस के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए उसको स्ट्रिप्स बोलते हैं। थर्ड है आपका वेल्डेड वायर मैश, इसमें क्या है आपकी वायर्स होती हैं पतली पतली, बहुत ही कम थिकनेस की वायर्स होती हैं और उनका एक मैश बना के उसको वेल्ड कर देते हैं। सो ये आपके अलग अलग टाइप के रेनफोर्समेंट हैं जो कि हम रेनफोर्स ऑयल में यूज़ करते हैं। ओके देन वॉट इज बेसिक प्रिंसिपल ऑफ द रेनफोर्स ऑयल, तो इधर आप देखेंगे तो हमारे पास दो एग्जाम्पल हैं, ये पहला है आपका विदाउट रेनफोर्समेंट और दूसरा है आपका विद रेनफोर्समेंट। तो पहला जो आप डायग्राम पिक्चर देख रहे हैं वो है आपकी सॉइल विदाउट रेनफोर्समेंट। जब आपकी सॉइल को ट्राई एक्सियल टेस्ट में ट्राई एक्सियल टेस्ट इसके ऊपर परफॉर्म किया गया, तो देखिए ये है आपका σ1 और ये है आपका σ3। σ3 आपका कन्फाइनिंग प्रेशर हो गया और σ1 आपका डेविएटर स्ट्रेस हो गया, है ना। तो आप देख सकते हैं जब जब आपकी सॉइल में रिइंफोर्समेंट नहीं था तो आफ्टर अप्लाइंग दी लोडिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेल्टा वी, तो इसमें वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट देख सकते हैं आप डेल्टा वी, और इधर आप देख सकते हैं डेल्टा एच हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट, ओके। अब आप सेकेंड डायग्राम में आइए, सेम सॉइल है आपकी बट यहाँ पर आपने क्या किया, आपने रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर दिया है। ये जो आपको सॉलिड लाइन दिख रही है 1, 2 एंड 3, यह बेसिकली आपकी तीन लाइंस हैं अलोंग जिसमें आपने रेनफोर्समेंट या आपकी या आपका क्रॉस, ये बेसिकली आपका क्या है क्रॉस सेक्शन है सॉइल का, तो ये तीन लाइंस क्या है, ये आपकी रेनफोर्समेंट है, आपने इसमें रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर दिया है सॉइल में। तो ड्यू टू द रेनफोर्समेंट हियर यू कैन सी कि यहाँ पे जो डेल्टा वी है जो सॉइल का आपका वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट है ये विदाउट रेनफोर्समेंट के कंपेरिजन में बहुत ही कम है, और सेम अगर आप यहाँ देखें हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट जो है ये भी आपका विदाउट रेनफोर्समेंट के कंपैरिजन में बहुत कम है। सो वी कैन से कि व्हेन वी यूज द रेनफोर्समेंट हमारी जो सॉइल की प्रॉपर्टीज है वो इन्हेंस हो जाती हैं, दैट्स वाई देयर इज लेस वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट। सो हियर यू कैन सी हियर सॉइल, व्हेन सॉइल इज नॉट कन्फाइंड इफ सम कंप्रेशन स्ट्रेस इज अप्लाइड द सॉइल विल गेट कंप्रेस एंड विल अंडरगो टेंजाइल स्ट्रेन इन द अदर डायरेक्शन। इफ यू पुट इन सम इंटरनल रेनफोर्समेंट लेयर इट्स टेंजाइल स्ट्रेन विल रिड्यूस बिकॉज ऑफ द टेंजाइल स्ट्रेंथ दैट इज मोबिलाइज इन द रेनफोर्समेंट लेयर एंड देन द फ्रिक्शनल फोर्स दैट इज मोबिलाइज अलॉन्ग द सर्फेसिस ऑफ द रेनफोर्समेंट लेयर द सॉइल इज कन्फाइंड एंड बिकॉज ऑफ दैट द सॉइल एग्जिबिट हाइएस्ट स्ट्रेंथ। जो आपकी ये रेनफोर्समेंट की लेयर्स हैं इसके और सॉइल के बीच में जो आपका हमारा इसके और सॉइल के बीच में जो फ्रिक्शन फोर्स है वो क्या कर रहा है इसकी स्ट्रेन को कम कर रहा है ना, इसीलिए इसकी स्ट्रेंथ बढ़ रही है और इसमें कम डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। सो इन द एब्सेंस ऑफ इट्स दिस इंटरनल रेनफोर्समेंट वी नीड वेरी स्टिफ स्ट्रक्चर ऑन द आउटसाइड ऑफ द रेनफोर्स सॉइल टू प्रोवाइड सम लेटरल कन्फाइनमेंट। तो अगर आपको इतना ही लेटरल कन्फाइनमेंट चाहिए देन यू हैव टू प्रोवाइड दी वेरी स्टिफ स्ट्रक्चर, ओके। बट आप देख रहे हैं अगर सेम सॉइल में आप रेनफोर्समेंट दे रहे हैं तो आपका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों डिस्प्लेसमेंट जो हैं वो कम हो जाते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट से हम देख सकते हैं कि हमारी रेनफोर्स सॉइल किस तरह से बेटर परफॉर्म करती है एंड हमारी सॉइल की प्रॉपर्टीज़ को मॉडिफाई करती है। ओके सो स्ट्रेंथ डिफॉर्मेशन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेनफोर्स सॉइल, अब हमने ये तो देख लिया कि हमारी जो रेनफोर्स सॉइल है वो बेटर परफॉर्म करती है, बट वो बेटर परफॉर्म किस तरह से करती है, तो यहाँ पर हम उसकी स्ट्रेंथ डिफॉर्मेशन कैरेक्टरिस्टिक्स को स्टडी करने वाले हैं। सो स्टडीज हैव इंडिकेटेड एप्रिशिएबल इंक्रीज इन द डेविएटर स्ट्रेस एंड रिवील टू डिफरेंट पैटर्न्स ऑफ द फेलियर ऑफ रेनफोर्स सॉइल सैम्पल, ओके। वन इन विच फेलियर इज कॉज बाय द रप्चर ऑफ रेनफोर्समेंट, द सेकेंड इन विच द फेलियर इज ड्यू टू द स्लीपेज बिटवीन द सॉइल एंड द रेनफोर्समेंट। सो अगर आप यहाँ पर देखें, अगर हम मान लीजिए हमारा एक स्ट्रेंथ टेस्ट है
तो इन स्ट्रेंथ टेस्ट में हम लोग डेविएटल स्ट्रेस वर्सेस एक्सियल स्ट्रेन कर्व ड्रॉ करते हैं, है ना। तो अगर हम देखें कि फेलियर जो हमारी रेनफोर्स सॉइल है, इसमें फेलियर किस तरह से होता है, तो बेसिकली दो तरह से हमारा इसमें फेलियर हो सकता है। पहला तरीका क्या है कि ये जो आपकी रेनफोर्समेंट की लेयर्स हैं ये ब्रेक हो जाएं, यानी कि रप्चर हो जाएं, यानी कि ये जो बीच में से ये ब्रेक हो जाए, है ना, टूट जाए, जो आपकी रेनफोर्समेंट की लेयर है ये फेल हो जाए। दूसरा क्या है, आपकी ये जो रेनफोर्समेंट की लेयर है ये सॉइल में से स्लिप कर जाए, इसका मतलब सॉइल इसके ऊपर स्लिप कर जाए, ठीक है ना। तो दो तरह से इसमें फेलियर हो सकता है। वन इन विच द फेलियर इज कॉज बाय द रप्चर ऑफ रेनफोर्समेंट, एंड सेकेंड इन विच द फेलियर इज ड्यू टू द स्लीपेज बिटवीन द सॉइल एंड द रेनफोर्समेंट। अगर आपका रेनफोर्समेंट की जो लेयर है वो ब्रेक हो जाए, रप्चर हो जाए, तो भी आपका फेलियर हो जाएगा, और अगर सॉइल और रेनफोर्समेंट के बीच में स्लीपेज हो जाए तो भी आपका रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करने का पर्पज जो है वो फेल हो जाएगा। तो इस दो तरीके से इसमें फेलियर हो सकता है, और इस डायग्राम में हमको पूरा दिखाया गया है। ये आपका देखिए, द स्ट्रेस स्ट्रेन करेक्टरिस्टिक्स फॉर द टू फेलियर मोड्स आर डिफरेंट। अब आपका हमारा ये डेविएटर स्ट्रेस है, यहाँ पर ये हमारा एक्सियल स्ट्रेन है, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन कर्व दिख रहे हैं। तो अगर आप देखें, सबसे पहला जो कर्व है, सबसे बॉटम वाला जो कर्व है आपका, ये जो कर्व है आपका, इस पे लिखा है आपका अनरेनफोर्स। तो अगर आपकी सॉइल अनरेनफोर्स है, यानी कि अभी तक हमने उसमें रेनफोर्समेंट प्रोवाइड नहीं किया है, जो हमारा पहला केस था, हमारी सॉइल में भी कोई रेनफोर्समेंट नहीं है, तो इसी को जब सॉइल में कोई रेनफोर्समेंट नहीं है तो उसको हम बोल देते हैं अनरेनफोर्स। तो जब हमारी सॉइल जो है वो अनरेनफोर्स है, तो हमको इस तरह से ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व मिलता है, ठीक है। उसके बाद देन अगर हमारी, अब हम बात करते हैं रेनफोर्स सॉइल। तो हमारे पास रेनफोर्स सॉइल है, तो उसके लिए जो हमारे पास फेलियर है वो दो तरीके से हो सकता है। पहला हो सकता है रप्चर फेलियर मोड, एंड सेकेंड हो सकता है हमारा स्लीपेज वाला। सो पहले हम बात करते हैं, द रप्चर फेलियर मोड इज कैरेक्टराइज बाई अ वेल डिफाइंड पीक डेविएटोरिक स्ट्रेस एट फेलियर एंड रिड्यूस फेलियर स्ट्रेन एज कंपेयर टू द अनरिइंफोर्स्ड सॉइल। तो इधर आप देख सकते हैं ये वाला जो कर्व है हमारा, देखिए, रप्चर रप्चर यानी कि ब्रेकेज ऑफ रिइंफोर्समेंट, यानी कि जब ब्रेकेज होगी तो सडनली ब्रेक होगा आपका रिइंफोर्समेंट। तो इस तरह के फेलियर में क्या होता है, इस तरह के फेलियर में आपको एक वेल डिफाइंड पीक मिलती है। रप्चर फेलियर में क्या होता है, आपको एक वेल डिफाइंड पीक मिलती है, उसके बाद और जो फेलियर अकर होता है वो आपका होता है अनरिइंफोर्स से थोड़ी कम स्ट्रेन पे, ठीक है। तो ये जो आपका कर्व है, सेकेंड कर्व जो है, ये आपका रप्चर मोड का कर्व है। रप्चर मोड का कर्व, इसमें एक पहले आपकी पीक पीक मिलेगी आपको, देन आपका ब्रेकेज हो जाएगा, है ना। पीक मतलब मैक्सिमम जब वो स्ट्रेस ले रही है ना, उसके बाद फिर ये आपका ब्रेक, क्योंकि ब्रेक होने से पहले उसमें कुछ स्ट्रेन डेवलप होगी रेनफोर्स, क्योंकि आपकी रेनफोर्समेंट आपने देखा किस चीज़ की है, आइदर आपकी रेनफोर्समेंट आइदर आपकी रेनफोर्समेंट स्टील की है, या फिर आपकी रेनफोर्समेंट पॉलीमर की है, या फिर आपकी रेनफोर्समेंट किसी कपड़े की है। तो जब फेलियर होगा, उससे पहले जो आपकी रेनफोर्समेंट है इसमें एक स्ट्रेन डेवलप होगी, है ना। तो इसीलिए इस तरह से इसका फेलियर है। यहाँ पर ये आपका मैक्सिमम लोड है, एक वेल डिफाइंड पीक आपको मिल रही है, और यहाँ पे जब फेलियर हो रहा है तो इसकी फेलियर स्ट्रेन अनरिइंफोर्स से थोड़ी कम है, ठीक है। एंड अब अगर बात करें हम स्लीपेज फेलियर की, सो दी स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व फॉर दी अदर फेलियर मोड, यानी कि स्लीपेज फेलियर, डू नॉट एग्जिबिट वेल डिफाइंड पीक्स एंड फेलियर स्ट्रेन इंडिकेटर डक्टाइल बिहेवियर फॉर दी रेनफोर्स सैंपल इन मच दी सेम वे एज दैट ऑफ अनरिइंफोर्स सैंपल। अगर हम बात करें स्लीपेज फेलियर की, तो स्लीपेज फेलियर का कर्व देखिए कुछ इस तरह से आता है। इस कर्व की जो शेप है ये अनरिइंफोर्स जैसी ही शेप है, पर जो आपका ये लोड ले रही है, डेविएटर स्ट्रेस ले रही है, ये आपका मच हाइयर है, ठीक है। तो ये है आपका स्लीपेज फेलियर, ये था आपका अनरिइंफोर्स, ये था आपका रप्चर फेलियर सेकेंड वाला कर्व, और थर्ड है आपका स्लीपेज फेलियर, ओके। ऑब्वियसली द स्ट्रेंथ इन रप्चर मोड इज गवर्न बाई द टेंजाइल स्ट्रेंथ ऑफ द रेनफोर्सिंग एलिमेंट, वेयर एज इन द स्लीपेज मोड इट इज अ फंक्शन ऑफ फ्रिक्शन विच डेवलप्स एट द रेन सॉइल रेनफोर्समेंट इंटरफेस, अदर कंडीशन बींग द सेम। सो अब हम बात करते हैं, देखिए दो तरह के फेलियर थे हमारे पास, रप्चर फेलियर। रप्चर फेलियर में क्या होता है, एक हमारे को वेल डिफाइंड पीक मिल रही थी, उसके बाद हमारा ये फेलियर हो रहा था स्ट्रेन पे जो कि अनरिइंफोर्स्ड से कम है। और जब हम बात कर रहे थे स्लीपेज फेलियर की, तो स्लीपेज फेलियर में हमारा एक ये कंटिन्यूस कर्व मिल रहा था, ठीक है। तो देखिए रप्चर फेलियर बेसिकली क्या है, रप्चर फेलियर में आपकी जो रेनफोर्सिंग एलिमेंट है वो ब्रेक हो रहा है। इट मीन्स कि जो रप्चर फेलियर है आपका,
इट इज गवर्न्ड बाय द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ द रेनफोर्सिंग एलिमेंट, यानी कि आपका रेनफोर्सिंग एलिमेंट की जितनी ज्यादा टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी उतना ही ये फेल होने से पहले लोड लेगा, उतनी ही ये जो पीक है आपकी ये ज्यादा होगी, है ना। लेकिन अगर हम बात करते हैं स्लीपेज फेलियर की, तो स्लीपेज कब हुआ? स्लीपेज तब हुआ जब रेनफोर्समेंट और सॉइल के बीच का जो फ्रिक्शन है, जो रेनफोर्समेंट और सॉइल के बीच की जो बॉन्डिंग है, जब वो फेल हो गई। यानी कि आपका जो स्लीपेज मोड है इट इज अ फंक्शन ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन, फ्रिक्शन विच डेवलप्स एट दी सॉइल रेनफोर्समेंट इंटरफेस, ठीक है। तो दो चीजें हैं, रप्चर फेलियर आपका किससे गवर्न होता है? इट इज गवर्न बाय द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ द रेनफोर्सिंग एलिमेंट। एंड स्लीपेज मोड आपका किससे गवर्न होता है? इट इज गवर्न बाय द फ्रिक्शन विच डेवलप्स एट द सॉइल रेनफोर्समेंट इंटरफेस। ओके, तो ये दो तरह के आपके फेलियर हैं। तो अगर हम इनके बीच में कर्व बनाते हैं सिग्मा वन प्लस सिग्मा थ्री बाई टू एंड सिग्मा वन माइनस सिग्मा थ्री बाई टू, ठीक है ना। तो आपने मोहर एनवलप तो आपने सबने पढ़ा है ना नीचे इसमें। तो अगर हम उसका कर्व बनाते हैं इसमें, तो आप देखेंगे द मोड ऑफ फेलियर हैज ए प्रोफाउंड इफेक्ट ऑन द स्ट्रेंथ एनवलप ऑफ द रेनफोर्स अर्थ। अगर हम स्ट्रेंथ एनवलप बनाते हैं रेनफोर्स अर्थ का, तो दो तरह के हमारे पास फेलियर है, रप्चर फेलियर है और दूसरा हमारे पास स्लीपेज फेलियर है। देखिए, जो रप्चर फेलियर ऑफ रेनफोर्स अर्थ लीड्स टू अ स्ट्रेंथ एनवलप विच इज वर्चुअली पैरेलल टू दैट ऑफ द अनरेनफोर्स सॉइल बट एग्जिबिट अ कोहेजन इंटरसेप्ट विच इज अ फंक्शन ऑफ रप्चर स्ट्रेंथ ऑफ द रेनफोर्समेंट एंड इज डिस्ट्रीब्यूशन इन दिस सैंपल। तो देखिए होता क्या है, जो आपका रप्चर फेलियर होता है, रप्चर फेलियर में क्या है, आपकी जो सॉइल है उसमें वो एक एडिशनल कोहेजन आपको देता है, ठीक है। जैसे कि आप बात करें, आपको मैं दिखाती हूँ, जैसे कि आप इस वाले कर्व में आ जाइए, देखिए ये आपका मोहर फेलियर एनवलप था, ये वाला था आपका अनरीइंफोर्स सॉइल का, ठीक है। जब आपने इस सॉइल को रीइंफोर्स किया तो ये आपका मोहर फेलियर एनवलप बना। तो अगर हम यहाँ पर रप्चर फेलियर कंसिडर कर रहे हैं, रप्चर फेलियर, तो रप्चर फेलियर से बेसिकली क्या मानते हैं कि रप्चर फेलियर इसमें कोहेजन को इंक्रीज करता है, यानी कि ये एक एक्स्ट्रा कोहेजन इसमें इंक्रीज करता है। तो ये देखिए, ये आपका अगर हम बात करें रीइंफोर्स सॉइल की, तो रीइंफोर्स सॉइल के लिए जो मोहर फेलियर एनवलप होगा ये बिल्कुल वो पैरेलल होगा किसके, अनरीइंफोर्स सॉइल के। तो ये आपको क्या दे रहा है, ये एक एक्स्ट्रा आपको कोहेजन दे रहा है, सी एक्स्ट्रा दे रहा है आपको, ये है आपका रप्चर फेलियर। लेकिन अगर हम बात करें स्लीपेज फेलियर की, तो स्लीपेज फेलियर किससे गवर्न होता है? इट इज गवर्न बाय दी फ्रिक्शन बिटवीन दी रेनफोर्समेंट एंड सॉइल। तो फ्रिक्शन स्लीपेज फेलियर में क्या होता है, जो आपका मोहर फेलियर एनवलप है इसकी स्लोप बढ़ जाती है, यानी कि अगर ये जो फाई था ये अनरीइंफोर्स के लिए था, तो इसमें जो फाई आर है ये इंक्रीज हो जाएगा रेनफोर्स के लिए, यानी कि ये क्या कर रहा है, स्लीपेज फेलियर में फाई की वैल्यू बढ़ रही है, फाई की वैल्यू बढ़ रही है, इट मीन्स फ्रिक्शन रेजिस्टेंस बढ़ रहा है आपकी सॉइल का, इंटरनल फ्रिक्शन एंगल बढ़ रहा है। जबकि रप्चर फेलियर में क्या है, रप्चर फेलियर में रेनफोर्समेंट आपकी सॉइल को एक एक्स्ट्रा कोहेजन प्रोवाइड करता है, जबकि स्लीपेज फेलियर में रेनफोर्समेंट आपकी सॉइल को के इंटरनल फ्रिक्शन एंगल को बढ़ा देता है। ये चीज हम इस कर्व में भी देख सकते हैं। देखिए ये जो आपकी लाइन है, ये जो ब्लैक डॉट वाली आपको लाइन दिख रही है, ये आपकी अनरेनफोर्स सॉइल है, इसके लिए आपकी फाई की वैल्यू है 40 एंड सी की वैल्यू है 13। अब हम देखते हैं ये जो आपकी सॉलिड लाइन है जहाँ पे ये ट्राइंगल्स बन रहे हैं, तो ये लाइन है बेसिकली आपकी रप्चर फेलियर। अगर आप रप्चर फेलियर की बात करेंगे तो फाई की वैल्यू है 39 और सी की वैल्यू 193 है। इनिशियली सी की वैल्यू 13 थी, बट अब सी की वैल्यू 193 है, यानी कि ड्यू टू दी रप्चर फेलियर आपकी जो कोहेजन की वैल्यू है वो उसके में इंक्रीज करता है। अगर रप्चर फेलियर हो रहा है तो कोहेजन की वैल्यू इंक्रीज होगी, ठीक है। अब अगर आपकी डॉटेड लाइन देखें, और अगर आपका स्लीपेज फेलियर हो रहा है, स्लीपेज फेलियर में देखिए फाई की वैल्यू 50 हो गई है और सी की वैल्यू लगभग सी की वैल्यू उतनी होगी, इसमें जो स्लीपेज फेलियर है इसमें आपकी फाई की वैल्यू इंक्रीज होती है। तो इसलिए देखिए यहाँ पर लिखा भी है, रप्चर फेलियर ऑफ रेनफोर्स अर्थ लीड्स टू अ स्ट्रेंथ एनवलप विच इज वर्चुअली पैरेलल टू डेथ ऑफ अनरीइंफोर्स सॉइल बट एग्जिबिट्स अ कोहेजन इंटरसेप्ट विच इज अ फंक्शन ऑफ द रप्चर स्ट्रेंथ ऑफ द रेनफोर्समेंट एंड इज डिस्ट्रीब्यूशन इन दी सैंपल, ठीक है। यानी कि आपका जब आपका रप्चर फेलियर होता है, तो
इफ रप्चर फेलियर इज अकरिंग, तो आपकी जो रेनफोर्समेंट है उसकी वजह से कोहेजन की वैल्यू बढ़ती है, यानी कि इनिशियली जो भी आपकी सॉइल की सी थी अब उससे बढ़कर कुछ मॉडिफाइड सी हो जाएगी. लेकिन जब स्लिपेज फेलियर फेलियर अकर होता है तो स्लिपेज फेलियर में हमारी फाई की वैल्यू बढ़ती है. ओके ओके, तो अब हमने देखा कि रप्चर फेलियर में हमारी सी की वैल्यू बढ़ रही थी और स्लिपेज फेलियर में फाई की, तो ये वैल्यूज कैसे बढ़ रही थी और बढ़ के ये वैल्यूज कितनी आएंगी, तो इसकी स्टडी अब हम करेंगे. तो इसकी स्टडी अब हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे. तब तक के लिए आप इसको पढ़िए. थैंक यू.